नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि खरकाटे और मेरा यूट्यूब चैनल मैकेनिक ज्ञान में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं वॉल्वो 4 सिलेंडर इंजन का वीडियो शूट किया है, कुछ डेमो है, उसके बारे में हम दिखाना चाहते हैं। दोस्तों, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ तो नोटिफिकेशन के थ्रू आपको मिल जाया करेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना। चलिए स्टार्ट करते हैं एक छोटा सा इंट्रो के बाद।